हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अपने मोबाइल की ट्यूनिंग कहाँ से सेट कर सकते हैं। ये ट्रिक आप सभी आईफोन्स में यूज कर सकते हैं। जिसने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं कर सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक कमेंट एंड शेयर करें। सबसे पहले हमें सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद हमें जाना है साउंड्स में एंड देन रिंगटोन। यहाँ से हम अपनी कोई भी पसंदीदा रिंगटोन सेट कर सकते हैं। जो रिंगटोन हम चाहते हैं वही सेट कर सकते हैं यहाँ से। सो थैंक यू।